अच्छा बुखार है तारा नहीं तेरा आज है और मन्नत हाँ भला नो होता थे बुखार चढ़िया कुकर था बुखार तो मेरा जुकाम हो गया चढ़िया जुकाम में चढ़ गया ये बुखार तारा ही तेरा अच्छा नो था कौन आ रहा हो मैदान में रामपाल भगते हैं संत रामपाल महाराज संत रामपाल महाराज जी दोबारा बोल दो संत महाराज रामपाल जी है रे अच्छा जी अरे इन्हें सेवा करी है इस बरबार में किसी की सेवा नहीं करी संत बतेरे है फिर इनका तड़ा तड़ा अच्छा कितनी की मदद करती मदद तो देश की खूब करी है ये नहीं मदद करे तो साड़ी विजय करी है जमींदार की मेरा तो जमीन भी कोई नहीं अच्छा लेकिन जमींदार तो है और तो है पानी लिकड़ा करनी है साड़ी विजय करनी है तो मरण में था छोटा मरण में था सारा तो राम सी लगना है फिर या मदद करे तो कोई हाँ मदद पूरी करेंगे अच्छा किसने करी मदद है रामपाल जी महाराज ने संत रामपाल महाराज रामपाल महाराज ने लाई मेरा बुखार में हो रहा बड़ा मतलब उतर जगह तेरा दो चार पर नाम ले लिया है आता हूँ राम राम ये ढंग है ठीक है अच्छा मौज हो रही है इसने करी मौज है भगत रामपाल जी महाराज ने करी भाई कितनी करी खूब करी 100% कर दी 100% कर दी अच्छा नहीं तो दाने बिजने की आसार ही नहीं थे अच्छा इसका तो भाई जिंदगी भर भी एहसान नहीं बोलते हमारा काम तो बोलते नहीं का अच्छा बहुत बढ़िया भगवान है या रूप है अच्छा के दिया फिर इसने इसने 9 तो मोटर पहले 6 तो पहले दी थी 6000 पाइप हरी 3 मोटर और 300 पाइप फेंक दे दिए अच्छा 80% पानी तो पहले लिगड़ लिया था 21% रह गया वो ही लिगड़ जाएगा अच्छा तो पूरा काम जीतेगा बहुत बढ़िया करेगा बहुत बढ़िया काम करे हाँ भगत जी राम राम सत साहेब जी राम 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 जी राम राम अच्छा जी कौन आ रहा है पूरे रामपाल जी महाराज जी की पूरी टीम हमारे गांव में मदद करने के लिए आई हुई है। हमारे गांव में बहुत सारा पानी इकट्ठा हो रहा था 4-5 फुट तक कम पानी था जो काफ़ी तो निकल गया है। आज दोबारा से आए हुए हैं रामपाल जी महाराज के भगत हमारे। अगर यूँ नहीं होता तो क्यों चंदा अगर रामपाल जी महाराज धरती पर नहीं होते तो आज हमारे देश में कम से कम हजारों किसान आत्महत्या कर लेते। संत रामपाल जी महाराज ने हजारों जीवों को मरने के लिए बचाया है। परमात्मा बहुत दया करी है इन्होंने, भगवान है ये तो पूर्ण परमात्मा है धरती के ऊपर। इन्होंने बड़ी चिंता है मतलब नहीं तो हजारों संत धरती के ऊपर है कापी ठाठा के घूमन लग रहे हैं। कभी क्या का भंडारा कर रहा है, कभी कोई चंदा मांगा है, कभी कोई किमें मनावा है, लेकिन रामपाल जी महाराज के भगत कोई भी कापी नहीं उठाते। अच्छा ये देखा है कि कोई भी मतलब कोई पैसा भी नहीं लेते तो बल्कि सिर्फ देने के लिए आते हैं रामपाल जी महाराज के भगत। तो छठा महीने तो लेंदे हो गए संत रामपाल जी महाराज के भगत तो जी छठे महीने के कदे भी को लेंदे मेरे हिसाब से। तो ये कदे कोई कापी ठांदे देखे को नहीं जी कोई मतलब कोई चंदा मांगे गांव में किते। लेकिन और सारे मतलब जितने भी देख लो जी गाँव मंदिर में हमारे गाँव में 50 किला मंदिर है वे भी मतलब कोई मंदिर में कोई काम करना है तो चंदा मांग के करे है और करे। लेकिन रामपाल जी महाराज के मतलब शिष्य कोई भी मतलब ऐसे पैसे इकट्ठा नहीं करते। मंदिर नु लगा आप मोटा चंदा लेंदे हो 1-1 2-2 करोड़ 1-1 2-2 करोड़ की बात है जी। आड़ तो रामपाल जी महाराज 1 रुपया भी को लेंदे जी। 1 रुपया को लेंदे 1 भी रुपया को लेंदे। पूरा गाँव में आप चक्कर मार के देख लो खरड़ गाँव में किसी ने 1 रुपया दिया हो तो आज तक। हाँ बात पक्की ठीक कर गए हो ठीक है खरड़ गाँव में लिया 3 रुपया कौन लिया ले बारे बात पक्की होली बुढ़न पकड़ के थोड़ा हाजे मैदान में कूद रहा है अताऊ राम राम है अजी थोड़ी देर पहले किलकी मार के कहा भगवान है यो भगवान है बता दे फिर कुकर मोर मार दी ये बोलने लग रहा है भगवान है कौन माँ है हाँ। माँ कौन बोलता है देखो सुनो हाँ सुना दे इस हाँ इस हाँ बोल भाई हिंदू कहे तो मैं नहीं मुसलमान भी नहीं। अच्छा और 5 तत्व का पुतला के भी खेले माही। ब्राह्मणा ने कहा कि भाई यार मगर में मरेगा तो गधा बनेगा काशी मरेगा तो भले वो स्वर्ग में जाएगा। अच्छा तो साहेबंदी छोड़ वहाँ मगर के अंदर आए तो मगर खाली मत करो देखो हम यहीं दिखाते हैं मर के कोई गधा नहीं बनता। तो बच्चा रोड के सो गए 2 फूल मिले कमल के। तो हिंदू कहने लगे हमारा पीर बाबा है ना वो मुसलमान हिंदू कहने लगे हमारा देवता है। दोनों आपस में झगड़ा हो गया। बंदी छोड़ तो आकाशवाणी बोल रहे हैं। अच्छा कहते हैं हिंदू कहे तो मैं नहीं मुसलमान भी नहीं
पात तव का पुतला गे भी खेले माही। मिला महाराज जी मार तो समझ में नहीं आई वो कौन सा गे भी हम तो जानते नहीं। मिला तू बोलता है वो कौन बोल रहा है, वही तो बोल रहा है, मैं ही तो बोल रहा हूँ। वो बंदी छोटे बोल रहा है। अच्छा हाँ साहिब की कर बंदगी ले साहिब का नाम, सब गट साहिब बोलता बोले सोई राम। तो ये बदिश्ती भाव प्रेम का हो गया नहीं, उसने सारी जगह साहिब ही सब नजर आओगा। हाँ क्यों उसके तो सर्वे रूप है, समदर्शी कहलाता है और ओत प्रोत है। जैसे आकाश है कि हमको सतगुरु ऐसे मिले जैसे सूरज आकाश, भरम अंधेरा मेट कर ज्ञान किया प्रकाश। तो ज्ञान का सागर है, कितना भी बांट लो उनका दोहरा कमी नहीं है। अथाह जल है समंदर के अंदर, तो जनाब उसमें लाखों नहर निकलती हैं तो कोई एक राई नहीं घटता ना तिल बढ़ता। हाँ खोया कहे सो बावरा पाया कहे सो कूरे, खोया पाया कुछ नहीं जो के तुम भरपूर। वो पूर्ण है, अजर है, अमर है, अविनाशी है, निर्विकार है, सुख का सागर है। वो तो साहिब ही है और दूसरा कोई हो नहीं सकता। तो इतनी जो मदद करी है इसके बारे में बताइए कौन आपने जनामन थोड़ी बताई मैं या तो आपने बितरली आत्मा बोली है, है तो बितरली आत्मा की मैंने आँख ये खोली। कहा है और किसी ने तो कहा भी नहीं होगा साहब। हाँ। मैंने कहा भाई देखो मेरे साथियों ये तो सोचते होंगे अपने गांव की, अब मैं कहता हूँ हजारों गांव में मैंने इधर दौरा करा, बरवाड़ा साइड में भी हजारों ट्रक भरे मिले हैं पाइप के। रामपाल महाराज के तस्वीर लगी हुई है, जगह जगह मोटर दे रहे हैं दुनिया को, पानी जा रहे, जल चढ़ रहा इतना इतना। तो ये तो पंजाब तक इनके पाइप जा रहे हैं। मैं आपने तो अपने गांव का देखा होगा, ये तो सारे गांव को सारी जनता को संभालते हैं। ये वह कहते हैं ऐसे ऐसे महान पुरुष, मैंने यही बोला था, ऐसे ऐसे महान पुरुष प्रकट हो रहे हैं। जिस तरह ये इनको जान ले नहीं तो सतयुग आ जाएगा। अच्छा कलयुग का तो नाम निशान ही मिट जाएगा। यहाँ तक क्या है जनाब, आपकी दया तक क्या है? नहीं मेरी दया कौन सी, परमात्मा की दया है। नहीं संत रामपाल महाराज है। ले भाई आज भाई थोड़ा फट। तो सतगुरु रामपाल जी गुरु भगवान की जय जय हो। आपका खरड़ में आने पर बड़ा हार्दिक स्वागत से, पूरी टीम का हमारी का स्वागत से। अच्छा जी। और हम जो जन्म परमात्मा की शरण में जन्म 26 साल तक जुड़ रही सा। अच्छा 1999 है। हाँ ले बोलते तो जय बोलते बोल सतगुरु रामपाल जी गुरु भगवान की जय हो। 5 मीटर ताऊ था। राम राम। ठीक है ठीक है। अच्छा बढ़िया काम कर दिया रामपाल ने। किसने? भगत रामपाल ने। अच्छा ले भाई दान दान रहे और ले बस और ले भाई गाड़ी का पहिया लग गया तो आता वही फरमा दे। फरमा दिया है और क्या कहूँगा। अच्छा को किसाना का मसीहा कौन बन के है? कौन है किसाना की मदद खातर? रामपाल संत रामपाल महाराज है। हाँ। कौन है? संत रामपाल महाराज। अच्छा कितनी की मदद करी इसने? खूब कर दी। हाँ जाने बेचने की आज कौन सी नहीं। अच्छा मौज होगी बे। मौत होगी, गाम डूबन। डूब जे? हाँ ये तो गाम ने बंदा कर दिया ने, गाम डूबन। अच्छा ये भाई यार देखा कौन? हाँ किसने बचाया फिर? हाँ रामपाल ने। संत रामपाल महाराज ने। हाँ ले भाई मैं तो बोल दिया करे और ना सरपंच का भाई आ गया। 1 मिनट इसने जानते बुढ़ा ने। हाँ अनु बता दी बे। राम राम। सत साहिब सत साहिब हम तो जगत गुरु तत्वदर्शी रामपाल जी महाराज। एक बच्चा करा लगा दे। बोलो रामपाल जी महाराज की सत साहिब। सत साहिब जी सत साहिब। ताई तो राजे थोड़ा। हाँ तो ना बोला। हाँ हाँ बोला कौन आ रहा हनु बता दे बस हले तारा गाँव में। हमारा गांव में रामपाल संत रामपाल महाराज आ रहे हैं। अच्छा के कन खातर आ रहे हैं बता दी बे। पानी तान खाता पानी तान खातर आ रहे हैं। हाँ बस हले नो बोलने हैं 2-4 शब्द है। किसने मदद करी है ताई? मारी राम ले भाई दमन वाली ताई बोल लगी बे। हाँ ताई राम राम। राम में राम भाई राम में राम है। या मदद कोई नहीं दे सके जैसे भगवान की प्रकट होगी। अच्छा हाँ नहीं तो गांव ही सा हो गया था, दन की तेली करके जाना पड़ेगा। अच्छा इतनी मदद करी से हाँ। दया करी से
अच्छा। भाई जमींदार की खूब मदद करी, खूब मदद करती। दाने जेंगे, डांगर डट जेंगे, गाम डट जेगा, गाम डट जेगा। नहीं तो कसूता काम हो कड़ा जाता। काम हो गया था। हाँ। अच्छा, इस तरह आपकी उम्र आज 80 साल की होगी, इससे पहला कदे देखा था वो? कदे को नहीं देखा यो काम। अच्छा, हाँ। कोई मदद खातर आया हो? मदद खातर भी नहीं आया, इस कौन तरह आया? को नहीं आया। अब तो बस ये रामपाले महाराज उतर के आए भगवान बन के न, खूब मदद दी से खूब। अच्छा, 1995 में बाढ़ आई थी, याद होगी आपका तो ताई? याद से ना? उस टाइम पे कौन आया था मदद खातर? उस टाइम में भी कोई नहीं आया, कौन नहीं आया? कोई नहीं आया। अच्छा, हाँ, तो यहाँ ये भी 2025 में बाढ़ आई, इसमें कौन आया मदद खातर? इसमें भी मन नहीं सुना कोई यो आया। ये बाबा आ रहा, यो कौन आ रहा है? यो तो रामपाल महाराज आ तो यो आ रहा संत रामपाल महाराज है 2025 में। हाँ, ये तेरी उम्र होगी 80 की। 80 की। ये बे जीवा ये तो 20 साल और है। ले पूरा आजा गुड़िया, राम राम। नमस्ते भैया। नमस्ते। अच्छा गुड़िया, कौन आ रहा है? संत रामपाल जी महाराज आए। अच्छा, तुम आप तो पढ़े लिखे हो, उन्होंने बताया 1995 की बाढ़ देखी थी? मैंने वो देखी कौन, सुनी थी? हाँ सुनी थी। तो उस टाइम पे कोई मदद खातर आया था? भैया उस टाइम तो मुझे तो नहीं पता किसी को। कौन यहाँ मतलब जिक्र भी हमारे कुछ घर सुने? के लोग बताते हैं ना, तो बताते हैं, हम तो टिब्बे में चले गए थे। टिब्बे में? हाँ, टिब्बे में चले गए थे भाई, इतना पानी आ गया था भाई, गाँव तो छोड़ के चले ही गए थे। अच्छा, टिब्बे में बसे थे। हाँ, अब दोबारा से 2025 में जो बाढ़ आई है हमारे गाँव में, अगर मोटर पाइप ना देते ना संत रामपाल जी महाराज, तो हमारा गाँव तो पूरा डूब भी जाना था। अच्छा। हाँ बिल्कुल। संत रामपाल जी महाराज ने जो अन्नपूर्णा मुहिम चलाई है ना, उसके द्वारा मतलब गरीबों का घर भी बनवा रहे हैं और मोटर और पाइप दे रहे हैं। और ये तो मेरे गांव का थोड़ा बहुत दुर्भाग्य है, वो सौभाग्य है। दुर्भाग्य इसलिए क्योंकि वो दोबारा से जो मोटर आई है ना, उनका अच्छा। उस तरह से मतलब तहे दिल से अभिनंदन नहीं कर पाई उन्होंने। अच्छा। संत रामपाल जी महाराज जी ने तो कर दिया, कर उनके दिया। लिए तो हम सदा ही ऋणी रहेंगे, लेकिन हमारे गांव का थोड़ा बहुत ये ना कि वो सम्मान नहीं दे पाए, क्योंकि साधु भूखा भाव का धन का भूखा ना, और जो साधु धन का भूखा वो साधु भी को ना। बस ये इस बात का मुझे थोड़ा खेद है कि भाई हमारे गाँव में अब जो आपदा आई उस टाइम पे संत रामपाल जी ने महाराज ने हमारी मदद की, और जो गाँव वाले थोड़ा वैसे आभार प्रकट नहीं कर पाए। अच्छा, ठीक बात है जी। राम राम जी। साहिब जी, सच भाई है? कौन बोला जा? क्या था? नहीं जो ये तो भगवान आ रहे हैं जी, साक्षात भगवान आ रहे हैं उतर के संत रामपाल जी महाराज। अच्छा जी। हाँ, कितनी मदद करी आपके गांव में? 2 बार कर लीजिए। 2 बार कर दी। हाँ, हम्म। ये दूसरी बार आए हैं। दूसरी बार आए। हाँ। नाम ले रहे हो आप? हाँ, नाम ले रहे हैं। आज आप नाम ले रहे हो? सारे नाम ले रहे हो? तो एक बार जयकारा लगा दो सारे मिलके। छोड़ सतगुरु रामपाल जी भगवान जी की जय हो। जय हो भाई, धन्यवाद, जय हिंद।